तो हाय गाइस, कैसे आप सब लोग आए बच्चों में चलो और एक नया वीडियो के साथ बच्चा में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आज का जो वीडियो कुछ यूट्यूबर को लेकर है, जो यूट्यूबर यूट्यूब में वीडियो बनाते हैं, ठीक है दोस्तों, यूट्यूबर को लेकर है जो आप लोग साउंड क्वालिटी के लिए यूज़ करते हो बोया M1 माइक, उसके लिए है। तो गाइस उसके रिलेटेड है वीडियो है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, वीडियो में लास्ट तक बने रहो। तो गाइस सबसे बड़ी बात, एक बोया M1 माइक में एक प्रॉब्लम हो रहा है, नॉइस प्रॉब्लम, ठीक है दोस्तों। देख सकते हो मेरा आवाज़ अभी कितना क्लियर है, ठीक है दोस्तों। और एक प्रॉब्लम मेरा भी हो रहा तो मैं ठीक कर लिया, कुछ बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो हम आज रिवील करने वाले हैं वो प्रॉब्लम क्या है। तो गाइस उस नॉइस क्यों आते हैं, आप लोग का सब कुछ ठीक रहता है, फिर भी आपका वो M1 माइक लगाने से भी आपका जो फैन चलता है ना, वो ऐसा वाला कुछ साउंड सू करके रहता है साउंड, ठीक है दोस्तों। तो ये क्यों होता है, तो गाइस ये होता है आपका माइक का जो बैटरी रहता है छोटा सा, एक देख सकते हो इधर रहते हैं, देखो यहाँ पर रहता है आपका माइक का बैटरी। यहाँ का माइक का बैटरी जब ख़त्म हो जाता है तभी वो प्रॉब्लम आपका आती है, ठीक है दोस्तों। तो इस बैटरी को मैं दिखा देता हूँ, रुको जरा। तो देख सकते हो ऐसा कुछ बैटरी है छोटा सा यहाँ पर लगा हुआ है। तो इस बैटरी के लिए वो प्रॉब्लम आ जाए, जब ये बैटरी ख़त्म हो जाती है तभी ये सू टाइप का जो आवाज़ है, नॉइस है, वो आता है, क्लियरली साउंड नहीं होता है आपका, और आपका साउंड क्वालिटी कम जाता है, सुनने में अच्छा नहीं लगता है। तो इस बैटरी को आपको चेंज करना पड़ेगा। इस बैटरी आपको मिलेगा कहाँ पर, कोई भी वॉच का दुकान में जाओ, वहाँ पर इस बैटरी को लेकर जाओ और बताओ, ज़्यादा नहीं 1 या 2 रुपये पीस लेंगे आपके पास, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा कुछ बात है, आओ लेके आओ और माइनस प्लस देख के फिर से फिट करके आप लोग कैमरा बुन पे डाल के फिर से एक बार वीडियो बनाकर देखो, आपका सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करना इसी तरह के वीडियो पाने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो लिव यू लाइफ, लिव योर ड्रीम, बाय बाय।